हेलो गाइज, आज की वीडियो में आपके लिए लेकर आए हैं कस्टम रिंगटोन सेट कैसे करें। तो गाइज वीडियो स्टार्ट करने से पहले वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो गाइज वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइज सबसे पहले आपको सेटिंग ऑप्शन है, सेटिंग पे क्लिक करें। सेटिंग पे क्लिक करने के बाद आपको साउंड एंड वाइब्रेट का ऑप्शन आ रहा है, इस पर क्लिक करें। इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे रिंगटोन का ऑप्शन आ रहा है, इस पर क्लिक करें। इस पर क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा कस्टम आ रहा है, ये फ्रॉम फाइल कस्टम रिंगटोन सेट करें। इस पे फ्रॉम फाइल्स पे क्लिक करें। फ्रॉम फाइल्स पे क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं हमारा यहाँ पे ऑलरेडी से हमारा सॉन्ग डाउनलोड है, इस पे क्लिक करें। सो गाइस ये हमारी रिंगटोन सेट हो चुकी, कस्टम रिंगटोन। गाइस वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। थैंक्स फॉर वॉचिंग वीडियो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टाटा बाय बाय।